भाई तो बहुत बड़ा खिलाड़ी निकला यार। जल्दी फोकस करो। मैडम हाँ जी, ये ले 5,000 मेरा जूता साफ कर। क्या करूँ? जूता साफ कर। 5,000 में जूते साफ? इसे पकड़ अपने पैसों को, ठीक है? तू पकड़ मेरे से सीधा 50,000। तू मेरे साथ कर ले। कितना ही 50,000। 50,000 है। लास्ट तक देखना भाई। हाँ? कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं। ओ हेलो। ऐसे ही मिल गया। मेरा ये बिजनेस है, ऐसे ही करता हूँ। गजब दिमाग लगाया भाई।